आता भाई एक और आउट। बहुत सारे दोस्त भाई अपनी फैमिलियों के साथ इधर आए हुए हैं, आप भी आए अपनी फैमिलियों के साथ इधर विजिट करें आके। रहता शाता ये वो इधर टीम साहब। तो गाय नहर में गिर गई आपने। इंशाल्लाह प्रोग्राम बनाएंगे नेक्स्ट साल। नेक्स्ट तो लगाओ चेहरे पे लगाओ अंडे। अंडे तो बड़े बेहतरीन बनाए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। दोस्तों क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है? उम्मीद है कि सब दोस्त अल्लाह पाक के करम फजल शुक्र से ठीक ठाक होंगे। आजकल लोग बागोबार का है। बागोबार का नहीं है, लंबा टूर है रोही का है बागोबार। आज ही हम लोग जा रहे हैं रोही टूर। मौसम बहुत ही प्यारा, हल्की हल्की बारिश, हल्की हल्की धूप, और हम लोग अब निकल रहे हैं रोही चौलिस्तान की तरफ। रवा दवा आधा काफिला निकल चुका है और हम छोटा बच्चा पार्टी बड़ा पार्टी निकल रहे हैं मोटरसाइकिलों पे, वो गाड़ी पे गए हैं, तो हम भी अब निकल रहे हैं। तो अभी तक जो हमारे चैनल पे नए हैं वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो हसान कह रहा है मैं कैब ले लूँ, मैंने कहा जाओ ले आओ कैब ले ले, धूप भी निकल आई है, ठीक है ना। हमने जब स्टार्ट लिया था तब बारिश हो रही थी, बस नहाइयाँ सोइयाँ करने और जो छोटा मोटा सामान वगैरह सेटिंग वेटिंग करने के लिए चक्कर में पड़ गए, तो फिर धूप निकल आई है। अब निकलेंगे रास्ते में, फिर हमें बारिश मिलेगी। ठीक है दोस्तों, निकलते हैं और रास्ते में आप लोगों को सीन दिखाते चलेंगे। वो रास्ता खराब था, इस वजह से वहाँ से नहीं जा रहे हैं, इधर से जा रहे हैं। तो हम क्रॉस कर रहे हैं, पता जी कोटबापा क्रॉस कर रहे हैं सर। बारिश हुई है, दिखाओ जरा सीन बारिश का। तो धूप निकल आई है। दोस्तों हम पहुंच चुके हैं, तो इधर देख रहे हैं जी। अब ये रास्ता नहर जो जा रहा है ना, रास्ता नहर के ऊपर ये वाली रोड, इसका इधर से जाना है हमने। जी तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह सफ़र हमारा जारी है। अभी अब हम पहुंचे हैं, ये तरंडा सवाई खां वाली नहर है, उसके ऊपर खड़े हैं। ये वाला थोड़ा सा सीन है बाग का, और साथ में ये रोड का सीन है, और साथ इधर को हमने जाना है। इस रास्ते पे जो इधर साइड पे बाइक जा रही है, ये साथ ही नहर, और क्या ज़बरदस्त छाँव वाला सीन। मैंने कहा आप लोगों को सीन दिखा दूँ। मैं कहता हूँ यहाँ गर्मी फील ही नहीं होती होगी जैसा यहाँ पे माहौल बना हुआ है। हसान से पूछते हैं कैसा सफ़र हो रहा है। हसान भाई कैसा सफ़र हो रहा है? साहब भाई आपका सफ़र कैसा हो रहा है? सी भाई मज़ेदार हो रहा है। ठीक है दोस्तों, आप मिलते हैं हम जाके रोही। बारिश शुरू हो चुकी है दोबारा से, ये ना हम रास्ते में भीग जाएँ। हमारे पास शॉपर भी नहीं है कि हमारा मोबाइल ही बच जाए। मोबाइल भी पुस वैसे साढ़ा वाला अगी दे मैनू वाला अगी दे मैं देख लूँ क्या थी। तो गाय नहर में गिर गई, बेचारी से निकला नहीं जा रहा, पानी बहुत ज़्यादा है और उसे निकलने के लिए जगह नहीं मिल रही। अब वो बेचारी निकलेगी, उसके पीछे हैं, उस बेचारी के पाँव भी नहीं नीचे लग रहे हैं। तो हम सनी पुल पे पहुंच चुके हैं। यहाँ पे बहुत तेज़ बारिश हो रही है, भीग चुके हैं हम सब। आसान से पूछते हैं, आसान कैसे मज़ा आया? मैं तो आगे बैठे हैं, कितना मज़ा आया? रोही जाना, आपके बाल तो खुश्क हैं यार, टोपी पहनी हुई थी। दोस्तों भाई लोग पहुंच चुके हैं, अभी हम लोग रास्ते में हैं। तो हम लोग भीग चुके हैं, हमारे बटुए शटुए मोबाइल सब कुछ भीग चुका है। तो अब हम पहुंच रहे हैं, आगे पहुंच के फिर करते हैं। ये देखिए सीन। दोस्तों रोही स्टार्ट हो चुकी है, हम रोही के आसपास पहुंच चुके हैं। सीन चेक करें, माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त सीन है। मैं कहता हूं कि इस तरफ ये उन्होंने शेखों ने जो जानवर वगैरह छोड़े हुए हैं वो वाला एरिया बनाया हुआ है उन्होंने, और ये वाली रोड देखें कैसा कारपेट वीआईपी रोड बनाया हुआ है। मैं कहता हूं कि वीआईपी रोड है, और मैं कहता हूं कि सीन चेक करें, ज़बरदस्त सीन माशाल्लाह। आसान से पूछे, आसान मज़ा आया? बहुत मजा आया। बारिश में भीग चुके हैं, इतने भीगे हैं कि हमारे मोबाइल सब कुछ भीग चुका है। मैं कहता हूँ कि
बदुआ शटुआ हर चीज़ भीग चुकी है। मोबाइल ये हमारा iPhone शॉपर में डाला हुआ था, ये भी भीग गया। तो अब कज़न लोग आगे निकल चुके हैं, अब हम भी निकल रहे हैं जी दोस्तों। सोलस्तान पहुंच चुके हैं रही हम। सीन चेक करें आप लोग, बहुत ही ज़बरदस्त सीन है। मैं कहता हूँ कि बहुत ही आसान। भाई कैसे मज़ा आ रहा है? पैंट ढीली हो गई, पैंट ढीली हो गई आसान की। गुड़िया कैसे मज़ा आ रहा है? हैं भाई आसफ भी आए हैं आज। इलाका चेक करें, सीन चेक करें। हमें तो रास्ते में बारिश बहुत पहुंची है, ना पूछें क्या हाल हुआ हमारा। ठीक है दोस्तों, निकल रहे हम आगे, जो जहाँ जाके डेरे लगाने हैं वहाँ पहुँचते हैं दोस्तों। मरी हम पहुँच चुके हैं। मरी नहीं रोई यार। अच्छा जी, रेगिस्तान चोलिस्तान कह लो, रेगिस्तान कह लो, रोई कह लो, असा उत्थे पहुँच चुके हैं। आवाम ही आवाम मौसम इंजॉय कर रही है बहुत दूर दूर तक। मैं कहना कि इस साइड जानवर वाला एरिया जो है वो है इधर जी। फैमिलियाँ आ गई ने, साड़ियाँ फैमिलियाँ आ गई ने। बहुत ही ज़बरदस्त सीन, बहुत ही ज़बरदस्त मौसम। मैं कहना कि मज़ा आएगा इंजॉइंग करने का। छड़ गल्लां दियो। है देखो जी, इतने चुले चुले बन गए, साढ़े नहीं बने हुए, किसी होर दा बने होया। कोई पहले प्रकाश खा के गया आया। अज तो रोई दे विच पानी खड़ा जे, इन्नी बारिश हो जाए जी। तो दोस्तों मौसम फुल इंजॉइंग। मैं कहना चस्सा आ गई, स्वाद आ गया। अज रज नाते हैं बच्चे, फुल प्रोटोकॉल, फुल माहौल इंजॉय कर रहे हैं। देखो सीन हूँ जरा असी थोड़ी पेट पूजा कर ली है, तो फिर अगे मिलते हैं दोस्तों। पेट पूजा हमने थोड़ी थोड़ी सी कर ली है। अब कम दूजा तैयार होने लगा है। समोसे समोसे खा लिए हमने, बिरयानी बनी हुई है और हम रखने लगे हैं इस पे तिक्का बोटी। जगह बन रही है इधर, बच्चे खूब एंजॉय कर रहे हैं। आसान के काम चेक करें, मजा आया। ठीक है दोस्तों, कढ़ाई उस डाले हम चूल्हे पे, फिर चेक करते हैं आगे क्या बनता है। दोस्तों पापा जी कुकिंग ऑयल अंदर शामिल करने लग गए हैं। दोस्तों ऑयल डाल दिया हमने कढ़ाई के अंदर, और टिक्का बोटी का मसाला वगैरह पसंदीदा लेगा हाजी साहब, वो मछली नाक लेगा उधर। हाँ जी दोस्तों, इधर सीन दिखाओ, ये वाला सीन। ये जी टिक्का बोटी मसाला लगा हुआ है। ऑयल गर्म होता है तो फिर हम इसके अंदर डालते हैं। ये तो दोस्तों ऑयल गर्म हो चुका है। ये मैंने लगा दिया। तो सब बच्चे बड़े अपने अपने खेल कूद में बिजी हैं। इधर आसान के काम चेक कर लें, ये बस भागम दौड़ में बिजी है। हैं आउट। ये देखें, ये बड़ों के काम चेक करें। ये कौन से गेम, ये आउट। आता भाई एक गोल, आउट आउट। यस जी। तो दोस्तों हर बंदा अपने अपने शुगल में बिजी है, हम अपने शुगल में बिजी हैं। हम इधर चूल्हे पे बिजी हैं। ठीक है दोस्तों, पेट के लिए, पूजा के लिए काम रेडी हो रहा है, और रेडी कर लें। इधर ज़रा थोड़ा सा शुगर लगाते हैं। गिलास ही सारे जने पियो। ओए इको गिलास ही सारे जने पियो बस। तो लगाओ चेहरे पे लगाओ।
अंडे अंडे तो बड़े बेहतरीन बनाए हैं हैं इधर देखो खा लो गर्मा गर्म अंडे। बहुत मौज मस्ती किया जी बच्चों ने, बहुत मौज मस्ती किया। बादल फिर से देखने कैसे आ गए हैं, काले काले बादल, बादल फिर बरसने के लिए तैयार हैं। आजा भी आजा, चलो ये देखें यहाँ से बारिश आ रही है हमें थोड़ी थोड़ी जी। तो दोस्तों लंगर शंगर खुल गया जी। टिक्का बोटी रहता शहता ये वो। इधर टीम साहब भाई साहब रगड़े पे हैं जी। जी तो दोस्तों बच्चों बड़ों कैसे मज़ा आया? हाँ? इधर भी दे देना एक प्लेट आगे। आराम से आराम से। मैं चेक करने लगा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभानअल्लाह। बहुत मज़ा आया। तो दोस्तों हमने लंगर खा लिया माशाल्लाह, बहुत मज़ा आया, बहुत ही मज़ा आया। सीन चेक कर लें आप, वो उधर भी फैमिली आई हुई है कोई, इधर सीन चेक करें माशाल्लाह। तो वे खाना खा रहे हैं, हमने खाना खा लिया। ये लंगर पानी आपको उधर डरा है पहले। अल्लाह पाक ने कितने लोगों के लिए रिज़्क़ भेजा वो अल्लाह पाक बेहतर जानता है, ठीक है ना। सान कितने भेजा किसी भी खाता कुएं नहीं खाता तो नशा ने लंगर शंगर खा लिया जी अल्हम्दुलिल्लाह। वो नशा खान लगे जी आम शंब जी। तो दोस्तों अब हम आप छुप रहे हैं। रोई चाह के अंब खान का एक अपना ही स्वाद है। बहुत मज़ा आया जी। बैक मार दिया। तो बारिश शुरू हो चुकी है, जैसे ही हमने खाना शाना खाया है फ्री हुए हैं, बारिश हो चुकी है, बहुत इंजॉय हुआ है, बहुत तेज़ बारिश हो रही है। हाय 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 स्वाद आ गया। मैं कहना क्या मैं हसान से हाल वाले थे, हसान खानपुर से। चाचा ही शक्ल तो देख, मां तेरे ने कहना कितने गया सीगा हैं हैं एक ही शक्ल बनाई जे। ठीक है दोस्तों खाना शाना खा लिया, बारिश शुरू हो चुकी है, अब हम निकले अपने घरों को वापस। एल भी रख लो, निकलते हैं वापस, ठीक है दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत मज़ा आया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत इंजॉय किया आज फैमिली के साथ। आज फर्स्ट टाइम मैं रोई आया हूँ इधर, तो इसलिए ना बहुत मज़ा आया। इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट टूर भी लगाएंगे इसी गर्मियों के अंदर अंदर। तो अब जो है ना हम वापसी के लिए तैयार हैं, रवां दवां गाड़ी के लिए। वो उधर आ रहे हैं भाई लोग, इधर रात रहनी है। बच्चे कह रहे हैं रात रहनी है। हाँ बच्चों रात रहनी है। हाँ जी चलो तुहानू असीं इत्थे छड्ड के असीं जा रहे हैं, ठीक है। टेंट ला दिए, टेंट टूंट असीं लैके नहीं आए। बहुत सारे लोग, बहुत सारे दोस्त भाई अपनी फैमिलियों के साथ इधर आए हुए हैं। आप भी आए अपनी फैमिलियों के साथ इधर विज़िट करें आके, बहुत ही मज़ा आएगा, बहुत ही मज़ा आएगा। ज़िला रीमयार का या चोलिस्तान एरिया, हमारा चोलिस्तान एरिया ज़िला रीमयार का डेजर्ट एरिया इसे कहते हैं हम। चलें ठीक है जी। सिर्फ भाई चलें अब। अब बाइक मैंने चले जी अब बाइक अब चलो हसान चलाएगा। यहाँ तो हम पूरे सही सलामत पहुँच जाएंगे, अल्लाह खैर करे। ठीक है दोस्तों मिलते हैं अपने स्टॉप पे जाके, अगर रास्ते में रुके तो फिर रास्ते में मिलेंगे। दोस्तों बाइक हसान चलाने लगा है, बारिश बहुत स्पीड से हो रही है, बहुत स्पीड से बारिश हो रही है, बहुत तेज़ बारिश आ चुकी है। और हम अब निकलने लगे हैं घर को। बाय बाय निकलते हैं। चलो जी सही पीछे हो जाओ, सही पीछे हो जाओ, पीछे मैं चलाने देता हूँ आपको, ठीक है दोस्तों निकलते हैं अब। तो दोस्तों बहुत मज़ा आया, बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत बारिश हुई। मैं कहता हूँ कि आज की बारिश हमें भूलेगी नहीं, आज का टूर भी नहीं हमें भूलेगा। आज का जो इंजॉइंग हुआ ना हसीब, कैसे मज़ा आया। अब फिर कब आना रोई? अब नहीं आते, अब नाम ही नहीं लेना भाई साहब आपने इंशाल्लाह प्रोग्राम लाएंगे नेक्स्ट साल। दोस्तों बहुत बारिश हुई है, बहुत बारिश हुई है। ऐसी पहले बारिश कभी देखी नहीं, 2 घंटे हो गए मुसलसल बारिश होने को। ऐसे हो रही है बारिश, चेक करें, शदीद बारिश हो रही है।
रास्ते में थे तो प्लगों में पानी चला गया, मोटरसाइकिलें बंद हो गई, बहुत ज़्यादा पानी बारिश की वजह से ना पानी चला गया इनके अंदर। तो इस वजह से हम जो रास्ते में रुके हुए हैं, ये देख लें शापर बैलों से भरे हुए थे। बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, बहुत ज़्यादा। ये कोई पेट्रोल पंप है, सन्नी वाला पुल के ऊपर कोई पेट्रोल पंप है, उधर हम खड़े हैं, ठीक है ना। तो ये देखें कानपुर में बारिश नहीं हो रही। अब हम निकलते हैं घर जाके फिर। जी तो दोस्तों घर पहुंच चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, थक चुके हैं बहुत ज़्यादा, बारिश में आए हैं। तो शान तो सो चुका है, सो गया है, बल्कि सो गया चुका। मैं बस आया हूँ, आगे से घर छोड़ा है, शो बंद किया, शो बंद करके मैं भी घर आ गया हूँ। बहुत मज़ा आया, थक बहुत गए हैं। तो आज का व्लॉग बहुत ही मज़े का बना, बहुत ही मज़ा आया, यकीन करिए। फ़र्स्ट टाइम गए थे हम रोही। तो आज की वीडियो व्लॉग का करते हैं हम एंड, दुआ में हमें याद रखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और हमारे लिए कमेंट ज़रूर से मार दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।